गाइज़ हमारा जो ये व्लॉग है ये 2018 के ट्रिप का है। तो मैं देख रहा था, मैंने सोचा कि कुछ नया करके इसको आपके लिए पेश किया जाए। तो दोस्तों इसको एंजॉय करिए, और बहुत ही अच्छा ट्रिप रहा था। एंड तक काफ़ी अच्छी रोड ट्रिप थी, हम बाइक से गए थे तो काफ़ी मज़ा आया था। बाकी आप देखिए इसको और एंजॉय करिए विद म्यूज़िक।